जब हिचकी आती है तो लोग कहते हैं कि कोई तुम्हें याद कर रहा है। क्या सच में ऐसा होता है या एक सिर्फ अंधविश्वास है? चलो आज साइंस से पता करते हैं। भारत में पुरानी मान्यता है कि हिचकी का मतलब कोई आपको मिस कर रहा है, लेकिन साइंस कहता है नहीं, ये पूरी तरह से एक अंधविश्वास है, क्योंकि इसका कोई वैज्ञानिक सबूत नहीं है। हिचकी आने का मेन कारण हमारे पेट और छाती के बीच एक मसल होता है जिसका नाम डायफ्राम है। जब ये अचानक सिकुड़ता है तो वोकल कॉर्ड बंद हो जाता है, तब आती है हिचकी की आवाज। और डायफ्राम सिकुड़ने का कारण है जल्दी जल्दी खाना खाना, तीखा या गर्म भोजन, ज्यादा शराब पीना या एसिडिटी और भी बहुत कुछ। तो अगली बार हिचकी आए तो सोचना मत कि कोई तुम्हें याद कर रहा है। नेक्स्ट वीडियो आने तक अपना ख्याल रखना। बाय।